दोस्तों, मैं हमेशा बोलता हूँ कि नेचर के आप जितने नज़दीक रहेंगे उतना ज़्यादा आपके लिए बेनिफिशियल रहेगा। जितने ज़्यादा आप नेचर के आसपास रहेंगे उतना ज़्यादा आप लाभान्वित होंगे। मेरी कोशिश भी यही रहती है दोस्तों, जहाँ तक हो सके नेचर के नज़दीक रहूँ। कोशिश भी यही करता हूँ कि नेचर के नज़दीक जितना ज़्यादा हो सकता है उतना ज़्यादा रहूँ। आप अगर गौर से सुनेंगे तो यहाँ आपको कुछ आवाज़ें सुनाई देंगी। दोस्तों, ये जो आप एक फूल देख रहे हैं सफ़ेद रंग का छोटा सा, ये शंख पुष्पी कहलाता है। शंख पुष्पी यानी शंख जैसा पुष्प, है ना। और ये दिमाग के लिए बहुत ही अच्छी औषधि मानी जाती है। और शंख पुष्पी का सिरप भी आपको मार्केट में मिल सकता है। ये वही पौधा है और ये यहाँ पे प्रचुर मात्रा में, मैं आपको दिखाऊंगा रास्ते में जब मैं घूमूंगा तो उस समय आपको ये जगह जगह दिखाई देगा। और ये पौधा बहुत ही घास में उगता है, घास की तरह ही है ये। और इसमें जो सफ़ेद फूल लगते हैं ये काफ़ी सुंदर दिखाई देते हैं। और औषधीय प्रयोग के लिए तो ये अपने आप में एक जड़ी बूटी है ही है। और ये मुफ्त की जड़ी बूटी है, इसको अलग से उगाने की कोई ज़रूरत नहीं पड़ती। ये तो नेचर की मेहरबानी है। अच्छा, ये भगवान का एक चबूतरा था जो जहाँ पे नहाने धोने के बाद आप पूजा भी कर सकते हैं, हमारी आस्था का प्रतीक। और ये आ, आपको जो गार्डन और लॉन दिखाई दे रहा है ये अपने आप में बयां करता है कि प्रकृति की मेहरबानी कितनी अच्छी होती है अगर आप थोड़ी सी भी सेवा उसकी करते हैं तो बस ये एक बड़ी बात है दोस्तों। दूसरी बात ये है कि ये देखिए, मैं जहाँ जहाँ घूम रहा हूँ जगह जगह मुझे ये शंख पुष्पी जो है दिखाई दे रही है। और ये बहुत ही शानदार जो है यहाँ पे इस चारों तरफ एरिया में है। तो आप ग्रीनरी देखिए, ग्रीनरी कितनी अच्छी लग रही है। और मैं आपको सब दिखा रहा हूँ, अभी सूर्योदय हुआ है और सुबह का वक्त है। तो सुबह के वक्त तो बहुत अच्छा लगता है, ऑक्सीजन की मात्रा भरपूर होती है नेचर के अंदर। और हमें जो भी अनुभूति हो रही है वो हम आपके साथ शेयर करते हैं, क्योंकि नेचर के नज़दीक रहना ही अपने आप में स्वस्थ रहना है। तो मैं जब भी मौका मिलता है तो मैं नेचर के नज़दीक जाने की कोशिश करता हूँ। ये देखिए, पानी अगर दिख जाए गर्मी के मौसम में तो अपने आप को ही एक शांति मिलती है, एक आत्म शांति होती है कि चलो पानी दिखाई दे रहा है। और ये पानी पर जो प्रकृति ने बनाया है, पेड़ आपको उल्टा दिखाई देगा। हर चीज़ जब अक्स दिखाई देता है तो वो उल्टा दिखाई देता है, आपको बहुत ही अच्छा लगेगा। मतलब ये चीज़ें जो मैंने आँखों से महसूस की हैं वो मैं कोशिश कर रहा हूँ कि आपको कैमरे से दिखा सकूँ। और वीडियो आपको पसंद आए तो इसको शेयर और लाइक ज़रूर कर देना। ये आप देखिए, ये जो पेड़ मैं आपको दिखा रहा हूँ ये अंजीर का पेड़ है। अंजीर औषधि के रूप में भी प्रयोग किया जाता है और अंजीर वैसे भी खाया जाता है, फल के रूप में भी खाया जाता है। तो ये जो अंजीर है, ये अंजीर आप देखिए ड्राई फ्रूट्स का एक पार्ट होता है ना। ड्राई फ्रूट्स की दुकान पे जाएंगे आप, अंजीर मांगेंगे आपको मिलेगा। तो ये वो पेड़ है और ये उसका फल है अंजीर। यहाँ पे जो भी पक्षी हैं वो इसको बचने नहीं देते हैं, तुरंत खा जाते हैं। जैसे ही ये फल पकता है वो खा लेते हैं। अच्छा, अब आपको दिखाता हूँ ये जो एक पेड़ है इसको कहते हैं बॉटल ब्रश। बॉटल ब्रश समझते हैं आप? बॉटल ब्रश मतलब बॉटल साफ़ करने वाला ब्रश है ये पूरा। इसको सीधा जब आप बॉटल के अंदर डाल देंगे तो बॉटल को साफ़ कर सकता है। बॉटल गहरी होती है, उसका मुंह छोटा सा होता है, तो इसको बॉटल ब्रश कहा जाता है। और ये बिल्कुल अपने नाम के हिसाब से ही काम करता है। यहाँ पर पेड़ पर जो पक्षी बैठे होते हैं ये आपको अपने आप ही आकर्षित करते हैं, इनकी आवाज़ें आपको आकर्षित करती हैं। ऐसा लगता है प्रकृति आपको अपनी ओर बुला रही है।
तो दोस्तों बस मेरा यही कहना है, जब भी हो सके तो आप थोड़ा-सा आपके जो दोस्त यार हैं उनके फार्म हाउस वगैरह पे कभी रात गुज़ारिए, वहाँ की सुबह देखिए, आपको बहुत अच्छा लगेगा। तो दोस्तों मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, बाय बाय।